सीधा से क्वेश्चन चेंज हुआ है। ये रीजन है, ये लंबा रीजन हो गया L4 L5 का। MRI नहीं हुआ है ना, इशारा MRI में आ पाएगा। एक सांस लेना और छोड़ दो, फुल रिलैक्स हो जाओ। पेन तो नहीं हो रहा है। एक और सांस लो, छोड़ दो। एक और, एक सांस लो, सांस लेके छोड़ दो, रिलीज। बस वो छोड़ दो, वो छोड़ दो। एक सांस लो, फिर वो छोड़ दो। अब खुला